खांसी में ब्लड आना हमेशा लंग कैंसर का साइन नहीं होता। हालांकि लंग कैंसर इसका एक कारण जरूर है, लेकिन इसे लाइटली लेना आपको बहुत भारी पड़ सकता है। खांसी में खून देखते ही कुछ लोग इग्नोर करते हैं, सोचते हैं कि ये सिर्फ गम्स से आ रहा होगा या टीथ से आ रहा होगा, लेकिन ये कभी कभी बड़ा वार्निंग साइन भी हो सकता है। कॉफ में ब्लड आने के कॉमन रीजंस ट्यूबरकुलोसिस, लंग कैंसर, निमोनिया या ब्रोंकिएक्टेसिस भी हो सकते हैं। कभी कभी ये जानलेवा भी बन सकते हैं। खांसी में खून कभी इग्नोर मत कीजिए और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए या फिर कोई नियर बाई हॉस्पिटल में जाइए।